हेलो फ्रेंड्स, ज्ञान स्टूडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो नीचे दिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना बिल्कुल न भूलें। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यदि आपको खांसी है और आपको सर्दी की वजह से आपकी आवाज़ जो है वह बैठ गई है या फिर आपको सूखी खांसी है, तो फिर आप इसके लिए कौन से घरेलू उपाय अपना सकते हैं जो कि इन सभी समस्याओं में आपकी बहुत ही मदद करेंगे। तो दोस्तों, आप इसमें काली मिर्च का उपयोग कर सकते हैं। ये सूखी खांसी में, खांसी को ठीक करने में और खांसी की वजह से, सर्दी की वजह से जो आपकी आवाज़ बैठ जाती है उसमें बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। आपको करना क्या होगा कि चुटकी भर पिसी काली मिर्च आधा चम्मच घी में मिलाकर खाना खाने के बाद आप इसे चाटें। इससे जो आपकी सूखी खांसी है वह ठीक हो जाएगी। उसके साथ ही यदि आपको खांसी आ रही है या फिर आपको सर्दी की वजह से आपकी आवाज़ बैठ गई है तो वह भी ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, ये थी छोटी सी जानकारी। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि इसी तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुँच सके।